First of all, good morning to all of you. In the last video of class 11th accountancy, we discussed the chapter number 1, that is introduction of accounting. In chapter number 2, we discuss theory base of accounting. And now we will move to the third chapter, that is recording of transaction. You know very well, हम लोग दो चैप्टर ऑलरेडी कम्प्लीट कर चुके हैं और हम लोग मूव कर चुके हैं चैप्टर नंबर 3 पे, दैट इज़ रिकॉर्डिंग ऑफ ट्रांजेक्शन. और इस चैप्टर से रिलेटेड लास्ट वीडियो में हम लोगों ने पहला पॉइंट डिस्कस किया था, वॉट इज़ अकाउंटिंग इक्वेशन. You know very well, there are basically four types of accounting equation. Basically, एक accounting equation होता है, assets equals to capital plus liability. उसी के help से we also calculate capital equals to assets minus liability, liability equals to assets minus capital, and fourth one, assets minus capital minus liability equals to zero. Thereafter, हम लोगों ने दूसरा पॉइंट डिस्कस किया था, रूल्स ऑफ डेबिट एंड क्रेडिट. यू नो वेरी वेल, देयर आर बेसिकली फाइव टाइप्स ऑफ अकाउंट इन अकाउंटिंग. द फर्स्ट वन इज एसेट्स, सेकेंड वन इज लाइबिलिटी, थर्ड वन इज कैपिटल, फोर्थ वन इज इनकम, एंड फिफ्थ वन इज एक्सपेंस. यू नो वेरी वेल, दे आर बेसिकली फाइव पिलर ऑफ अकाउंटिंग, एंड फॉर द अंडरस्टैंडिंग ऑफ रूल्स ऑफ डेबिट एंड क्रेडिट, फर्स्ट ऑफ ऑल वी क्लासीफाइड all the things in accounting under four categories. The first category is known as assets, second category is known as liability, third category is capital, fourth category is income, and fifth category is expense. The rule of debit and credit are as follows. If there is an increase in assets, so assets will be debited. If there is a decrease in assets, so assets should be credited. In case of liability, if there is an increase in liability, so liability should be credited. And if liability will be decreased, so it will be a debit. In case of capital, if capital will be increased, so it will be a credited. And if capital will be decreased, so it will be debited. In case of income, if income arise or income received from any source of business, so in this situation income should be credited. If there is a decline in income, so it will be debited. And the last one, the expense. In case of expense, you know very well, if there is an increase in the expense, so it will be debited, and there is a decrease in expense, so it will be a credited. So there are basically five rules regarding the debit and credit related to the assets, liabilities, capital, income, and expense. Liabilities, capital, and income are same nature, but assets and expense are different from the liabilities, capital, and income. At the last, we can say debit and credit have a positive relationship between, positive relation with assets and expense, but debit and credit has a negative relation
with liability, capital and income. So this is a basically summary of the last class, and with the help of this notes you can easily understand and learn the rules of debit and credit. Now today we will move the next important question given in this video. The question is, which of the following answer properly classify these commonly used account? यानी ये जो आपको answers provide किए गए हैं, जो datas provide की गई हैं, उसमें बताना है कि आपको इसको किस account में classify करेंगे. जैसे अगर हम बात करें, पहला term दिया है building, the first term is building. So you know very well, in case of building and following accounts, you know very well they are basically five types of account: assets, liabilities, capital, income and expense. So building will be categorized under assets. Building ek assets hai, which types of assets? It is a non-current assets. Second one, wages. You know very well wages kya hota hai, sochi. सर वेजेस वो होता है जो हम अपने एम्प्लॉयज़ को एज अ सैलरी प्रोवाइड करते हैं फॉर देयर लेबर वर्क. यस, सो एक वेजेस इज अ एक्सपेंस. थर्ड वन इज क्रेडिट सेल्स. सपोज एक कस्टमर आपकी दुकान पे आया और आपने उसको क्रेडिट सेल्स कर दिया, तो जिसको आप क्रेडिट सेल्स करते हो वो क्या बन जाता है आपका? डेटर बन जाता है. तो जो जिसको आप क्रेडिट सेल करते हो अगर वो डेटर बन जाता है, तो यू नो वेरी वेल कि इन केस ऑफ डेटर, डेटर विल बी क्लासिफाइड इनटू एसेट्स अकाउंट एंड इट इज अ करंट एसेट्स. ओके, नंबर फोर इज क्रेडिट परचेस. If you purchase anything on credit, तो it indicates your liability. ये आपकी liability show कराता है and he becomes your creditor. Debtor means a person to whom goods sold on credit, and whereas a creditors means a person from whom goods purchase on credit. So credit purchase is just opposite of assets. Liability, which kind of liability? Current liability. Number fifth one is electricity charges due but not yet paid. Electricity charges का मतलब होता है बिजली बिल. बिजली बिल आपको पे करना था, ड्यू था बट नॉट पेड. यू नो वेरी वेल व्हाट इज द मीनिंग ऑफ दिस? सर इट इज अ आउटस्टैंडिंग लायबिलिटी, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस. एनी एक्सपेंस विच आर ड्यू बट नॉट पेड, कोई ऐसा खर्चा था जो आपको देना था, जैसे आपके बिजली का बिल आया लेकिन अभी आपने उसको पे नहीं किया. सो इट इज़ नॉट योर एक्सपेंस, इट इज़ योर लायबिलिटी. विच काइंड ऑफ लायबिलिटी? करंट लायबिलिटी, बिकॉज इसको लायबिलिटी को जल्द से जल्द आपको कंप्लीट करना होता है, पे करना होता है. नंबर सिक्स, गोडाउन रेंट पेड इन एडवांस. सो गोडाउन रेंट पेड इन एडवांस, यू नो वेरी वेल एडवांस में आपने पे किया. एनी एक्सपेंस विच आर पेड इन एडवांस इच इज नोन एज प्रीपेड एक्सपेंस. प्रीपेड एक्सपेंस मीन्स एनी एक्सपेंस विच आर पेड इन एडवांस, जिस खर्चे को हम पहले पे कर देते हैं. तो ये आपकी क्या हो जाती है? सर एसेट्स हो जाती है. विच काइंड ऑफ एसेट? दिस इज अ करंट एसेट्स. नंबर सेवन इज सेल्स. व्हाट इज योर सेल्स? सेल्स का मतलब क्या है? सेल्स ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज. तो सेल्स बिजनेस के लिए क्या होती है?
Sir, it is a revenue. Good. Number 8, fresh capital introduce. It is very clear. Fresh capital introduce. तो आपकी क्या बढ़ेगी? सर, हमारी बढ़ेगी कैपिटल इंक्रीज होगी. कैपिटल इंक्रीज होगी तो कौन सा अकाउंट इफेक्ट होगा? सर, कैपिटल अकाउंट इफेक्ट होगा. नंबर 9, ड्रॉइंग. व्हाट इज अ ड्रॉइंग? एनी अमाउंट विदड्रॉन बाय द ओनर फॉर द पर्सनल यूज. ड्रॉइंग का मतलब होता है कोई भी पैसा जो ओनर अपने पर्सनल यूज के लिए निकालता है. तो यू नो वेरी वेल, इफ़ एनी ओनर विदड्रॉ द अमाउंट फ्रॉम द बिजनेस फॉर पर्सनल यूज, इट विल रिलेटेड टू द ड्रॉइंग एंड विद द हेल्प ऑफ ड्रॉइंग कैपिटल इंक्रीज होगा कि डिक्रीज होगा? सर, कैपिटल डिक्रीज हो जाएगा. जब क्योंकि यू नो वेरी वेल ये बिजनेस है और ओनर इसमें पैसा लगाता है तो उसकी कैपिटल इंक्रीज होती है, और बिजनेस से अगर पैसा निकालता है, आउटफ्लो करता है, तो कैपिटल डिक्लाइन होती है. सो इफेक्ट क्या हो रहा है? कैपिटल अकाउंट इफेक्ट. तो कैपिटल अकाउंट इंक्रीज एंड डिक्रीज होगा. लास्ट वन, डिस्काउंट पेड. यू नो वेरी वेल, डिस्काउंट पेड. आप डिस्काउंट दे रहे हो. डिस्काउंट का मतलब क्या होता है ये आपको बहुत अच्छे से पता है कि फेस वैल्यू से कोई वैल्यू कम पे ऑफर करना. डिस्काउंट पेड भी हो सकता है, रिसीव भी हो सकता है. अगर आप खरीदने गए हो तो डिस्काउंट रिसीव्ड होगा, लेकिन आप बेच रहे हो तो डिस्काउंट आपको देना पड़ेगा. इसको एक और टर्म में बोला जा सकता है, डिस्काउंट अलाउड. तो व्हेन यू आर डिस्काउंट पेड और अलाउड, सो इट इज़ योर एक्सपेंस. ओके, नाउ वी विल मूव टू द नेक्स्ट क्वेश्चन रिलेटेड टू द अकाउंटिंग इक्वेशन. आज हम लोग पूरा अकाउंटिंग इक्वेशन नहीं डिस्कस करेंगे. आज हम लोग पहले डिस्कस करेंगे कि इन सारे ट्रांजेक्शन का किस किस अकाउंट पे कैसा इफेक्ट पड़ेगा. और इसमें दिया बेसिकली 1 से लेकर टोटल 10 पॉइंट्स गिवन है. इन सारे 10 पॉइंट्स हम पहले स्टडी करेंगे और आपकी हेल्प से लेंगे कि आपको पहले तो ये पता क्लियर होना चाहिए कि ये सारे ट्रांजेक्शन, जैसे ईच एंड एवरी ट्रांजेक्शन, एटलीस्ट 2 अकाउंट्स को इफेक्ट करेंगे. जैसे पहला ट्रांजेक्शन है इंट्रोड्यूस 8,000 एज कैश एंड 50,000 बाई स्टॉक. तो इस ट्रांजेक्शन का कहाँ कहाँ इफेक्ट पड़ेगा इस पर हम लोग आज डिस्कस करेंगे, क्योंकि ये सबसे इम्पोर्टेंट ये है कि पहले आप ये जान लो कि इन सारे ट्रांजेक्शन का इफेक्ट कैसे पड़ता है. सो द फर्स्ट ट्रांजेक्शन इज इंट्रोड्यूस्ड 80,000 एज कैश एंड 50,000 बाई स्टॉक. आपने 80,000 रुपये कैश लगाया बिजनेस में, 50,000 रुपीज़ का स्टॉक लगाया. तो बिजनेस में कैश आया 8 लाख रुपीस और स्टॉक आया 50,000 एंड दे आर द पार्ट ऑफ एसेट्स. यू नो वेरी वेल, एट द बिगनिंग ऑफ द बिजनेस एनी ओनर एनी अमाउंट और वैल्यू ऑफ गुड्स introduced by the owner, so it is known as capital. So total capital of the firm is 8,50,000. So पहले transaction का effect एकदम clear है कि business में cash आया, stock आया, जो assets का form है 8,50,000 का, और total capital firm की कितनी हो जाएगी? 8,50,000. You know what is the definition of capital? Any amount or value of a stock introduced by owner in the business, it is known as capital. The second point, purchase plant for 30,000 by paying 15,000 in cash and balance at later date. आपने plant खरीदा, कितने का खरीदा? 3 लाख रुपीस का. तो plant आया 3 लाख, it affects your assets, assets आपकी increase हो. अप एरो का मतलब इंक्रीज, डाउन एरो का मतलब क्या हो जाएगा? डिक्रीज. तो प्लांट 3 लाख रुपीस आया बिजनेस में, तो एसेट्स इंक्रीज हुई. आपने सिर्फ 15,000 कैश दिया तो माइनस कितना हुआ कैश? 15,000. यानी आपकी एसेट्स जो है इस ट्रांजेक्शन से डिक्रीज हुई. सर, आपने 3 लाख रुपए की चीज़ 15,000 रुपये सिर्फ कैश कितना नहीं पे किया है? मैंने 2,85,000 पे नहीं किया है. तो ये आप क्या हो जाएगी? लाइबिलिटीज. यानी आपकी लाइबिलिटीज क्या हो गए? नंबर थर्ड,
डिपॉजिटेड ₹6 लाख इंटू द बैंक, आपने बैंक में 6 लाख रुपए जमा कराया, तो यू नो वेरी वेल कि अगर आप बैंक में 6 लाख रुपए जमा कराया तो आपका बैंक जो है वो 6 लाख रुपए से इंक्रीज हो जाएगा, यानी आपकी एसेट्स इंक्रीज हो जाएगी। और पैसा कहाँ से जमा कराओगे सर? कैश में से लेके, यानी यहाँ पे आपके एसेट्स दिखे, यानी एसेट्स का एक फॉर्म बढ़ रहा है और दूसरा फॉर्म क्या हो रहा है? घट रहा है। नंबर 4, परचेज ऑफिस फर्नीचर फॉर 1 लाख एंड मेड पेमेंट बाय चेक, आपने बिजनेस के लिए ऑफिस फर्नीचर खरीदा है। ऑफिस फर्नीचर कितने का खरीदा है सर? 1 लाख रुपए का, यानी आपकी एसेट्स इंक्रीज हुई। यस सर, बट आपने उसका पेमेंट किससे किया है? चेक से, तो चेक के थ्रू पेमेंट कौन करता है? बैंक। तो देख रहे हैं एक एसेट्स का फॉर्म बढ़ रहा है और दूसरी एसेट्स का फॉर्म घट रहा है। देख रहे हैं आप, ये नॉन करेंट एसेट्स है, नॉन करेंट का टेंजिबल है और ये करेंट एसेट्स है। तो एक तरह से आप देख रहे हैं कि कैश बैंक घट रहा है, फर्नीचर बढ़ रहा है, लेकिन दोनों ही एसेट्स का ये फॉर्म है। नंबर 5, परचेज गुड्स वर्थ ₹80,000 फॉर कैश एंड फॉर 35,000 इन क्रेडिटर। अब देखिए आपने गुड्स परचेस किया, कितना टोटल गुड्स परचेस किया? सर गुड्स मैंने परचेस किया 80,000 का कैश में और 35,000 का क्रेडिट में, तो टोटल आपने 1,15,000 का गुड्स परचेस किया, जो आपकी एसेट्स इंक्रीज हो रही है। विच टाइप्स ऑफ एसेट्स? करेंट एसेट्स इंक्रीज हो रही है। बट आपने इसमें से कैश पेमेंट कितना किया है? सर वी पेड 80,000, सो 80,000 आपकी डिडक्ट हो गई, एसेट्स आपकी डिक्लाइन है। और आपने 35,000 का पेमेंट ही नहीं किया है, तो जब नहीं पेमेंट करते हैं तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं जिससे हम उधार खरीदते हैं? सर क्रेडिटर बोलते हैं। व्हेन वी परचेज गुड्स ऑन क्रेडिटेड, सो द पर्सन फ्रॉम होम वी परचेज गुड्स ऑन क्रेडिट, इट बिकम्स अ क्रेडिटर एंड क्रेडिटर विल बी शोन एज अ लाइबिलिटी, तो लाइबिलिटी आपकी क्या होगी? इंक्रीज होगी। ओके, नाउ नंबर 6, नंबर 6 इज परचेस गुड्स अमाउंटिंग 45,000 वॉज सोल्ड फॉर 60,000 ऑन कैश बेसिस। अब देखिए यहां पर क्या हुआ कि आपने गुड्स सोल्ड किया, तो गुड्स कितने का गया? सर मेरे बिजनेस से 45,000 का गुड्स गया, यानी एसेट्स कम हुई 45,000 की। यस सर, पैसा कितना आया? कैश में बेचा है ना? हाँ सर कैश में बेचा है, तो कैश कितना आया? सर कैश तो आया 60,000, एसेट बढ़ भी गई, एसेट्स गई कितने की? 45,000। पैसा आया कितना? एसेट्स कितना आया? 60,000। कितना प्रॉफिट हुआ? सर प्रॉफिट हुआ, खुशी की बात है, कितना हुआ? 15,000, क्योंकि यू नो वेरी वेल गुड्स था 45,000 का, सेल हुआ 60,000 का, द प्रॉफिट विल बी 15,000, सो इट विल बी नोन एज प्रॉफिट। एंड यू नो वेरी वेल अगर बिजनेस में कोई भी प्रॉफिट एंड लॉस होता है तो वो किसको इफेक्ट करता है? कैपिटल को इफेक्ट करता है। अगर बिजनेस में प्रॉफिट होती है तो कैपिटल इंक्रीज होती है, और अगर यही लॉस हो जाता फॉर्म में तो कैपिटल क्या हो जाती? डिक्लाइन हो जाती। नाउ पॉइंट नंबर 7 सेज दैट गुड्स कॉस्टिंग 80,000 वॉज सोल्ड फॉर 1,25,000 क्रेडिट। अब यहाँ पे देखिए मेरा गुड्स कितने का गया? सर गुड्स गया 80,000 का, यानी एसेट्स कम हो गया। यस सर, और कितने का बेचा आपने? सर 1,25,000। अब आप खुद दिमाग लगाइए कि 80,000 रुपीज़ की चीज़ 1,25,000 बेची, वो भी क्रेडिट में, तो क्रेडिट के बारे में आपने क्या पढ़ा है? अ पर्सन टू हुम गुड्स सोल्ड ऑन क्रेडिट, इट इज़ नोन एज डेटर। खरीदते हैं तो क्रेडिटर, बेचते हैं तो डेटर, इससे क्या इफेक्ट पड़ा? सर एसेट्स हमारी इंक्रीज हुई।
Okay. Now, number 8. नंबर एट सॉरी नंबर सेवन अभी कंप्लीट नहीं हुआ था, कुछ डिस्टर्बेंस आ गई थी. यस, गुड्स मैंने सोल्ड किया 80,000 का, तो एसेट्स हमारा कम हो गया. डेटर 1,25,000 का जनरेट हो गया. अब आपके मन में आ रहा होगा कि सर 80,000 की चीज़ मैंने बेची कितने में है, 1,25,000 में. प्रॉफिट कितना हो गया हमको, 45,000 रुपीज़ का. तो ये प्रॉफिट हमारी हो गई. और प्रॉफिट से क्या होता है, कैपिटल हमारा इंक्रीज हो जाता है. नाउ पॉइंट नंबर 8, चेक इशूड टू द सप्लायर ऑफ गुड्स ऑफ 35,000. मैंने जो गुड्स सप्लाई किया था उसके लिए मैंने क्या किया, 35,000 रुपीज का चेक इशू किया. जब भी हम चेक इशू किए तो किसको इशू किए, कुछ ना खरीदे हैं ना बेचे हैं ना कुछ किए, बट अपने जो गुड्स का सप्लायर था उसको हमने गुड्स सप्लाई कर दिए, उसको मैंने चेक दे दिया. जैसे हमारे यहाँ जो रेगुलरली गुड्स देते हैं यानी सामान दे के जाते हैं, उनको हम एक साथ पैसा दे रहे हैं मान लीजिए, तो सप्लायर को मैंने चेक इशू किया. तो सप्लायर कौन होता है, सप्लायर को हम लोग डेटर बोलते हैं, क्योंकि सप्लाई वही करेगा जो जिससे हम उधार सामान खरीदेंगे. तो वो डेटर हमारे डिक्लाइन हो जाएंगे कितने से, 35,000 रुपीज़ की. सो एसेट्स हमारी कम हो जाएगी. वहीं मैंने उनको क्या इशू किया, सॉरी किसको हम इशू करेंगे, क्रेडिटर को. उल्टा मेरे मन, सॉरी फॉर डैट. देखिए सप्लायर ऑफ गुड्स, गुड्स कौन सप्लाई करता है सर, वो जिससे हम उधार सामान खरीदते हैं. और कौन उधार सामान खरीदते हैं किससे सर, इट इज़ अ क्रेडिटर. क्रेडिटर मीन्स लाइबिलिटी. हम जनरली पे किसको करते हैं, लाइबिलिटीज़ को पे करते हैं. तो इस क्वेश्चन में थोड़ा सा कन्फ्यूज़न हो गया बाई मिस्टेक. देखिए चेक इशूड टू द सप्लायर ऑफ गुड्स वॉट रुपीज़ 35,000, यानी मैंने किसको चेक इशू किया, सप्लायर ऑफ गुड्स को. यानी मैंने उससे पहले कभी गुड्स लिया होगा क्रेडिट पे, तभी तो आज पैसा दे रहे हैं. कितना रुपए दे रहे हैं, 35,000 रुपीज़. तो 35,000 जब दे रहे हैं तो हमारी लायबिलिटी कम हो जाएगी, क्रेडिटर्स हमारे कम हो जाएंगे, क्योंकि हो सकता है हमने पास्ट में कभी उनसे सामान खरीदा होगा 35,000. और क्या इशू कर रहे हैं, चेक. और चेक जब भी इशू करते हैं तो किस पे इफेक्ट पड़ता है, बैंक पे. तो हमारी एसेट्स भी डिक्लाइन. नंबर 9, चेक रिसीव फ्रॉम कस्टमर अमाउंटिंग टू 75,000. कस्टमर से हमें चेक मिला. कस्टमर का मतलब क्या होता है, डेटर. ये देखिए दो टर्म आप कंफ्यूज हो सकते हैं. सप्लायर का मतलब होता है क्रेडिटर, जो हमें उधार सामान देता है. वेयर एज कस्टमर का मतलब होता है जो हमसे सामान खरीदता है यानी डेटर. अगर हम अपने कस्टमर की बात करेंगे तो कस्टमर का मतलब क्या है सर, कस्टमर का मतलब वो है जो हमसे सामान खरीदता है. सप्लायर का मतलब हम उससे सामान खरीदते हैं ना, यानी वो मेरा सप्लायर है. हम तो उसको थोड़े ना देते, वो हमको देता है, तो हम उसके कस्टमर हुए और वो मेरा क्या हुआ, सप्लायर. तो सप्लायर ये बताता है कि वो मेरी लायबिलिटी यानी क्रेडिटर है, और कस्टमर ये बताता है कि वो मेरा डेटर है, वो मेरी एसेट्स है. तो जब भी हम अपने कस्टमर से मुझे पैसा मिलेगा तो मेरे डेटर क्या होंगे, डिक्लाइन, क्योंकि फ्यूचर में तो बार बार थोड़ी ना पैसा देंगे. तो डेटर मेरी कम होगी, एसेट्स कम होगा. डेटर आया और मुझे पैसा दे के चला गया, क्या दिया, चेक दिया. चेक से क्या होता है, बैंक बढ़ता. लास्ट, विड्रॉन बाई ओनर फॉर पर्सनल यूज रुपीज 25,000. ओनर ने 25,000 रुपये मुझे दिए. यस सर, दिए. ठीक, हेयर इज अ फॉर्मेट ऑफ अकाउंटिंग इक्वेशन, हाउ वी विल प्रेजेंट द अकाउंटिंग इक्वेशन. द फॉर्मेट इज अकाउंटिंग इक्वेशन इज ट्रांजेक्शन, एसेट्स, कैपिटल एंड लाइबिलिटी. सो दे आर बेसिकली फोर कॉलम. द फर्स्ट कॉलम इज़ रिलेटेड टू द ट्रांजेक्शन, सेकेंड कॉलम इज़ रिलेटेड टू द एसेट्स,
third column is related to the capital and fourth column is related to the liabilities. You know very well there are basically various types of assets comes under the practical problems. In this question you can also see there are various kind of assets affected from the various transaction, that is cash account, stock account, plant account, bank account, furniture account and data account. So we will make a separate sub column under the assets column to represent the difference balance. The second third column is capital. There's a no subhead of the capital, but sometimes in the question liability has a sub column, just like a creditor, just like a loan. So they are basically one point should be taken into consideration while we prepare the accounting equation. Assets has a multiple sub column and as well as liability has a many subheads, sub columns while we solving the accounting equation. So इस क्वेश्चन को स्टडी करने के बाद हमने ये डिस्कस किया कि ये पता किया कि कौन कौन सा अकाउंट इफेक्ट हो रहा है, और उसको स्टडी करने के बाद हमें ये पता चला कि एसेट्स में कैश, स्टॉक, प्लांट, बैंक, फर्नीचर एंड डेटर अकाउंट इफेक्ट हो रहा है, कैपिटल अकाउंट इफेक्ट हो रहा है, लाइबिलिटीज़ में क्रेडिटर अकाउंट इफेक्ट हो रहा है। और मैंने एक एक करके सारे अकाउंट में होने वाले चेंजेस को, इफेक्ट्स को ऐड और लेस करके इफेक्ट कराया। जैसे ट्रांजेक्शन नंबर वन था जिसमें कैश की वैल्यू जो थी 8 लाख रुपीज़ से इंक्रीज़ हो रही थी एंड स्टॉक की वैल्यू 50,000 से इंक्रीज़ हो रही थी एंड कैपिटल की वैल्यू 8,50,000 से इंक्रीज़ हो रही थी। सो फर्स्ट ट्रांजेक्शन का ये इफेक्ट पड़ा, इसी को बोलते हैं अकाउंटिंग रेशियो। नाउ सेकेंड ट्रांजेक्शन में प्लांट की वैल्यू 3 लाख से इंक्रीज़ हो रही थी, सो उसमें प्लांट में मैंने ऐड कर दिया। कैश की वैल्यू 15,000 माइनस हो रही थी, उसको कैश में से माइनस कर दिया। एंड क्रेडिटर्स की जो वैल्यू थी वो 2,85,000 से इंक्रीज़ हो रही थी क्योंकि लाइबिलिटी इंक्रीज़ हो रही थी। सो मैंने जितना भी अभी मेहनत किया ना प्रीवियस क्वेश्चंस को सॉल्व करने में, उसी को मैं जस्ट एज अ न्यूमेरिकल पॉइंट ऑफ व्यू से इसमें इफेक्ट करा रहा हूँ, एज अ न्यूमेरिकल वे में कि कहाँ पे कौन सा ट्रांजेक्शन एज अ होल इफेक्ट हो। बस यही करना है आपको क्वेश्चन में सॉल्व करके, पहले क्वेश्चन को सॉल्व कर लीजिए कि उस ट्रांजेक्शन से कौन कौन सा अकाउंट इफेक्ट हो रहा है, फिर उसको एज अ न्यूमेरिकली इस फॉर्मेट में ऐड और लेस करना है आपको, और कुछ करना नहीं। जैसे थर्ड ट्रांजेक्शन इफेक्ट हो रहा था, इफेक्ट आपने पहले देखा है ना, मैंने आप वीडियो को जब वो करेंगे बैक करेंगे तो उसमें आप देखेंगे कि मैंने हर एक एक ट्रांजेक्शन का इफेक्ट्स लिखा हुआ। जैसे थर्ड ट्रांजेक्शन का इफेक्ट पड़ा था कि बैंक में 6 लाख रुपीस डिक्लाइन हुआ था, तो मैंने क्या किया, कैश में 6 लाख रुपीस माइनस कर दिया और बैंक में 6 लाख प्लस कर दिया था। नंबर फोर्थ ट्रांजेक्शन में ऑफिस फर्नीचर परचेज हुआ था थ्रू द यूज़ ऑफ बैंक, सो ऑफिस फर्नीचर में फर्नीचर ऐड कर दिया गया, फर्नीचर में प्लस और कैश में माइनस। नेक्स्ट वन फिफ्थ में गुड्स परचेस किया गया था 80,000 का एंड 35,000 का, 80,000 कैश में परचेस किया था इसलिए कैश में से माइनस किया, 35,000 उधार खरीदा था इसलिए लाइबिलिटीज प्लस हुई, टोटल स्टॉक कितना आया 1,15,000। इन द सिक्स ट्रांजेक्शन गुड्स एसेट जो था वो 645,000 से डिक्लाइन हुआ था क्योंकि सेल किया था, कितने में सेल किया था 60,000 में सेल किया था, सो 645,000 के स्टॉक कम हुआ, कैश कितना इंक्रीज हुआ 60,000, प्रॉफिट कितने 15,000, और प्रॉफिट में क्या होता है कैपिटल को प्लस कर दिया जाता है। ट्रांजेक्शन नंबर सेवन में गुड्स सोल्ड हुआ था डेटर को, गुड्स था 80,000 का तो 80,000 का सेल हुआ लेकिन डेटर को सेल हुआ था, क्रेडिट पे सेल हुआ था 1,25,000 का, तो प्रॉफिट कितना हुआ था हमें 45,000। फिर ट्रांजेक्शन नंबर एट डेटर्स को पेमेंट किया गया था, सप्लायर्स को, सप्लायर व्हाट हु सप्लायर क्रेडिटर्स, तो क्रेडिटर्स को पे किया तो पैसा कम होगा पहली बात, यस सर पैसा कम होगा, तो क्रेडिटर्स भी कम हुए और पैसा भी कम हो गया हमारे क्योंकि हम पैसा पे करेंगे, बैंक से पे कर रहे हैं कैश से पे कर। द नेक्स्ट वन इज
डेटर्स से पैसा मिला, कस्टमर से पैसा मिला, तो कस्टमर से जब हमें पैसा मिला तो कितना मिला, 75,000। किस फॉर्म में मिला, बैंक फॉर्म में, तो डेटर डिक्लाइन भी हो गए और बैंक इंक्रीज हो गया हमारा। एंड लास्ट ट्रांजेक्शन था कि ओनर्स अपने बिजनेस से पैसा निकालना था 25, यानी ड्राइंग। तो ड्राइंग का इफेक्ट क्या होता है, कैपिटल में से माइनस होता है और हमारा कैश भी तो कम होगा, हमारे बिजनेस से वो कैश निकालना, तो कैश भी डिक्लाइन होगा एज वेल एज कैपिटल भी डिक्लाइन होगा। उसके बाद यानी सारे ट्रांजेक्शन का इफेक्ट्स हम अकाउंटिंग इक्वेशन के फॉर्मेट में शो कराते हैं इस तरह से, जैसे आप देख रहे हो। इसके बाद हम ईच एंड एवरी कॉलम को ऐड करते हैं, जैसे कैश को ऐड करने पर आया 5,000, स्टॉक को ऐड करने पर आया 40,000, प्लांट को ऐड करके आया 3,00,000, बैंक को ऐड करके आया 6,75,000, फर्नीचर को ऐड करके आया 1,00,000, डेटर को ऐड करके आया 5,000, कैपिटल को ऐड करके आया 8,85,000 एंड क्रेडिटर्स को प्लस करके आया 2,85,000। सबको ऐड करके पता चला कि एसेट्स का जो टोटल आ रहा था वो टोटल आ रहा है 11,70,000। एंड अकाउंटिंग इक्वेशन क्या है सर, अकाउंटिंग इक्वेशन इज एसेट्स इक्वल्स टू कैपिटल प्लस लायबिलिटी। तो एसेट्स का टोटल करके कितना आया, 11,70,000। कैपिटल का ऐड करके कितना आया, 8,85,000 एंड लायबिलिटीज़ का 2,85,000। तो यू नो वेरी वेल कि दोनों इक्वल आएगा, देखिए इक्वल आ भी गया है। यानी जब हम अकाउंटिंग इक्वेशन का क्वेश्चन सॉल्व करेंगे और ये इक्वेशन प्रूफ हो जाए एसेट्स इक्वल्स टू कैपिटल प्लस लाइबिलिटी, तो ये मान लेना चाहिए कि आपने सॉल्यूशन सही किया, ठीक है। तो इस तरह से आपको इफेक्ट दिखाना है। हाँ, एक इम्पॉर्टेंट बात मुझे ये है कि मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि आपको इसमें ट्रांजेक्शन नंबर 7, ट्रांजेक्शन नंबर एट में पेमेंट हुआ था बैंक से, लेकिन वो बाई मिस्टेक कैश में माइनस हो गया। आप जब भी क्वेश्चन सॉल्व करेगा तो उसको बैंक से माइनस करेगा, ठीक है। और कोई एरर देखने में पता तो नहीं चल रहा है, लेकिन मैंने एक्चुअली होता क्या है कि वी हैव अ लिमिटेड रिसोर्सेज एंड लिमिटेड टाइम टू कंप्लीट अ वीडियो, सो एक मिस्टेक इसमें हो गई है, वो आप लोग करेक्ट कर लेना। 35,000 विल नॉट डिडक्टेड फ्रॉम द कैश कॉलम, इट विल बी डिडक्टेड फ्रॉम द बैंक कॉलम। सो इफेक्ट तो वही पड़ेगा, हमारा कैश कम हो जाएगा और कैश जो है 40,000 हो जाएगा, 35,000 इंक्रीज हो जाएगा, बैंक कॉलम कम हो जाएगा। लेकिन इंटायरली हमें सिखाने का मतलब ये था आपको कि व्हेन यू सॉल्व द इक्वेशन, सो एसेट्स इक्वल्स टू कैपिटल प्लस लाइबिलिटीज आना चाहिए, ठीक है। ओके, सो आज के लिए इतना ही, थैंक यू, थैंक्स अ लॉट। घर पे भी अगर अकाउंटिंग इक्वेशन के क्वेश्चन अवेलेबल हो थ्रू द नेट, थ्रू द एनसीईआरटी बुक, तो प्लीज़ सॉल्व इट एंड आस्क मी इन द व्हाट्सएप ग्रुप। आज के लिए इतना ही, थैंक यू, थैंक्स अ लॉट।